Press the bell icon on your YouTube app and get the yummy updates on your mobile. हेलो एंड वेलकम टू आरजे पायल्स किचन। आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसी मिक्सचर की रेसिपी जो बच्चों को एग्जाम टाइम में बहुत हेल्प करेगी। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि इसके फायदे के साथ साथ मैं ये भी बताऊंगी कि इसे लेना कैसे है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। सो दीज आर दी 3 मेन इंग्रेडिएंट्स जो हमें इस मिक्सचर को बनाने के लिए चाहिए। पहला है मिश्री। मिश्री काम करती है खांसी जुकाम के लिए। बदलता मौसम है, बच्चों को जल्दी खांसी जुकाम लग जाता है, उनका गला खराब हो जाता है, तो उसके लिए मिश्री बेस्ट होता है। अगर बच्चों को ये वाला मिक्सचर रेगुलरली देंगे तो उनका गला खराब नहीं होगा, सिर दर्द नहीं होगा, उनको पेट में दर्द नहीं होगा, ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेंगे वो और उन्हें टेंशन तो बिल्कुल भी नहीं होगा। नेक्स्ट है आमंड्स यानी कि बादाम। बादाम ब्रेन को स्ट्रॉन्ग करता है, दिमाग के लिए काफ़ी फायदेमंद है। चाहे बच्चे हो या हम जैसे बड़े हों, अगर चीज़ों को भूल जाया करते हैं, भूलने की हमारी बहुत ज़्यादा आदत है, तो ये मिक्सचर हमारे लिए ही है। नेक्स्ट है सौंफ। ये मोटी वाली सौंफ है विदाउट एनी फ्लेवर, कोई मिंट विंट नहीं है इसमें, नॉर्मल वाली सौंफ है। ये आंखों की रोशनी को तेज करती है। बच्चों की आंखें सारा दिन टीवी और लैपटॉप्स के आगे बैठकर बहुत कम उम्र में कमजोर पड़ जाती है, तो ये उनकी आंखों की रोशनी को तेज करेगा। मान लीजिए बच्चों को या आपको किसी को भी अगर चश्मा लगा है तो इस मिक्सचर को रेगुलरली लेने से चश्मे का नंबर कम हो जाता है और आगे जाके हो सकता है कि चश्मा उतर भी जाए। तो ये 3 मेन इंग्रेडिएंट्स हैं इस मिक्सचर के लिए जो इजीली अवेलेबल है मार्केट में। अब जो हमें इनकी क्वांटिटी लेनी है वो बराबर मात्रा में लेनी है, यानी कि 50 ग्राम मिश्री ली है तो बाकी 2 चीजें भी 50-50 ग्राम ही लेना है। अगर 100 ग्राम ले रहे हैं तो बाकी की 2 चीजें भी 100-100 ग्राम ही लेना है। अब इसे बनाने के लिए हम लेंगे एक ब्लेंडिंग जार और उसमें इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को डाल देंगे। पहले मिश्री, फिर सौंफ और फिर बादाम। अब इसे बंद करके हम इसका एक फाइन पाउडर बना लेंगे। सबको अच्छे से पीसना है और पीस कर इनका फाइन पाउडर बनाना है। ये देखिए मिक्सचर एकदम बनकर तैयार है। अब देखते हैं कि इसे हमें लेना कैसे है। करीब 1 चम्मच इस मिक्सचर का लेंगे और उसे गर्म दूध में मिला लेंगे। याद रखिएगा दूध गर्म होना चाहिए, ठंडा नहीं। और इस मिक्सचर को हमें रात में लेना है। 8 साल से जो छोटे बच्चे हैं उन्हें हमें 1 चम्मच नहीं, उन्हें आधा चम्मच दीजिएगा, वो उनके लिए ठीक रहेगा। याद रखिएगा रात में दूध पीने के बाद आपको 2 घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। इनफैक्ट पानी भी नहीं पीना है, तभी रिजल्ट अच्छा आएगा। इस मिक्सचर को ज़रूर बनाइए, आपके लिए भी फायदेमंद है और बच्चों के लिए भी फायदेमंद है। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कीजिएगा और इस रेसिपी से रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।